पांच जन कप सिरप माफिया को गिरफ कला टाउन थाना पुलिस। बलांगीर आदर्श टाउन थाना विश्वस्त सूत्रु खबर पाई 750 बोतल कप सिरप जबत करने सह 5 जन अभियुक्तों को गिरफ करथिबा नै बलांगीर एसपी अभिलाष जी एक सांबादिक सम्मेलन में प्रकाश करिसथि। गोटे टीम एस्कॉफ सिरप एमती कॉफ सिरप को इलीगल हिसाब से ट्रांसपोर्ट करूछंती एमती हमें गोटे खबर पाइलु। ये बस स्टैंड पाखे हमारा पुलिस टीम तांको धरिबा पई चेष्टा कलु, तांको चेस करिकी हमारा ट्रैफिक आउटपोस्ट सामना रे तांको धरलु। सेतिरे पांच जन अक्यूज माने गिरफ करिछि हमारा पुलिस। सेतिरे गोटे गाड़ी रे गोटे प्रेक्सो कार रे 750 बॉटल एस्कॉफ सिरप हमें जब्त करिछु। ता छाड़ी की से 5 जन को एबे हमें अरेस्ट करिछु एंड सेतिरे 11,000 पाखापाखी कैश भी सीज होइछि। ए जिनस ऊपर हमें केस नंबर 550 टाउन थाना रे एनडीपीएस 21B किंबा 29 सेक्शन रे केस करूछि। एबे सेमान को हमें कोर्ट फॉरवर्ड करेबु। टोटल 750 ग्राम्स थिला। तार फॉरवर्ड लिंकेज बैकवर्ड लिंकेज सब एबे इन्वेस्टिगेशन चली से कुटु आनिला तार सोर्स ऑफ प्रोक्योरमेंट फाइनेंसिंग सब हमें इन्वेस्टिगेशन करूछु। तेबे कहिबा अनुसार टाउन पुलिस गाड़ी पेट्रोलिंग करुथिबा बेले पुराना सरकारी बस स्टैंड एक गाड़ी जोगे बरपाली पड़ा को कफ सिरप चोर चालान होथिबा खबर मिलिथला। तेबे उक्त गाड़ी रोकी तलाश करिबारु सेथिरु 6टी बैग भितरु 750 बोतल कफ सिरप मिलिथला। कार थिबा 5 जन को गिरफ करने सह कार को एस्कॉर्ट करुथिबा पल्सर बाइक चालकों को मध्य गिरफ करिबारे पुलिस सफल होइछे। तेबे अभियुक्त माने शंकर भुजीर सुरेंद्र मल्लिक और राजीव मल्लिक, ठेकादार पड़ार प्रशांत बारिक, पंडरेन गाँवर शत्रुघ्न बाग और रुगुड़ी पड़ार प्रीतम अदाबरिया बोली जଣାपड़िछे। तेबे सेमानंको पाखरु 11,020 टंका नगद, 6 कोटी मोबाइल, व्यवहृत कार और मोटर बाइक पुलिस जब्त करथिबा एसपी अभिलाष जी प्रकाश करिसथि। बलांगीर सरचंद्र मिश्र रिपोर्ट प्रतिदिन टीवी।